हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डिफेंस क्लासेस में आपका स्वागत है। और आज की टॉपिक जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, जो कि हाइट एंड डिस्टेंस आज मैं लेकर आया हूँ आपके साथ। तो देखिए, हाइट एंड डिस्टेंस से मैं बता दूँ कि एयरफोर्स हो या नेवी हो या डबल ए हो या एसएसआर हो या एमआर हो या एसएससी हो, ऐसे ऐसे कई सारे एग्जाम में, या एनडीए हो, तो एनडीए में तो बहुत बड़ा रोल करता है इसका। कम से कम 2 या 3 या 4 क्वेश्चन एकदम नेसेसरी है ना, एकदम आता ही है हर साल। मैं अभी आपको दिखाऊंगा, जो कि ये दिख रहे हैं जो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया हुआ ही क्वेश्चन है एनडीए का। तो मैं देखिए स्टार्ट करता हूँ वीडियो को, जो कि ट्रिक के साथ मैं आपको बताऊंगा कि इस बड़े से बड़े क्वेश्चन को कैसे आप सॉल्व कर लेंगे, एकदम 10 या 20 सेकंड में कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए मैं दिखाता हूँ, जो कि फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका। देखिए ये क्वेश्चन जो कि एनडीए के आया हुआ क्वेश्चन है 2013 के फर्स्ट में, 2013 फर्स्ट में आया हुआ क्वेश्चन है, जो कि 4 नंबर ये क्वेश्चन। देखिए, कोई व्यक्ति किसी लैंप पोस्ट को की ओर 10 मीटर चलने पर पाता है उस लैंप पोस्ट की शिखर का उन्नयन कोण 30 से 45, जो कि 10 मीटर लैंप की ओर जाता है। तो लैंप पोस्ट से जो कि 30 से 45 डिग्री का उन्नयन कोण पा लेता है, तो उस लैंप पोस्ट की लंबाई क्या होगी। तो आप तो जो कि जनरल फॉर्म वाला लगाएंगे, तो उससे थोड़ी लंबी जाएगी आपकी जो कैलकुलेशन वगैरह भी कर वो हो सकता है, या टाइम भी कम मिलता है, पेज भी कम मिलता है। तो आप यहाँ पे तो ये वाला डायग्राम बनाएंगे, जो कि देखिए यहाँ पे ये लंबी है, कोई क्या है, लैंप है, जो खंबा है। और यहाँ से कोई व्यक्ति यहाँ पे खड़ा है, जा रहा है इधर इधर पड़ी जा रहा है, ठीक इधर जा रहा है। तो फिर ये जो कि 30 डिग्री का उन्नयन कोण पाता है। फिर जो ही 10 मीटर चला, तो फिर 45 डिग्री का उन्नयन कोण पा लिया। तो ये जो कि 10 मीटर ये दूरी है, और तो ऊंचाई इसकी क्या होगी, ऊंचाई एच हमने मान ली, तो ऊंचाई क्या होगी, इसको देखिए हम शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से कैसे सॉल्व करेंगे। तो आइए मैं दिखाता हूँ, जो कि आपको शॉर्ट ट्रिक क्या होता है। देखिए यहाँ पे, देखिए दिख रहा होगा ये शॉर्ट ट्रिक। देखिए यहाँ पे कंडीशन एक लगता है, आपको कंडीशन को पढ़ लेना है एक बार, एकदम याद हो जाएगा आपको। देखिए ये पहला, ये मान लीजिए ये हाइट है, ये एच हाइट की कोई मीनार दे दीजिए, लैंप दे दीजिए, कोई भी खंबा हो। उससे से यदि यहाँ पे उन्नयन कोण बने 51, ये 51 डिग्री का उन्नयन कोण बने, फिर जस्ट डी मीटर आगे जाने पर ये 52 उन्नयन कोण बने। तो इनके बीच की दूरी डी लेते हैं, और ये जो हाइट है एच लेते हैं, और ये 51 ये 52 है। तो और इनके बीच जो कंडीशन क्या बनती है, रिलेशन क्या बनती है, वो देखते हैं। या इस पे ये भी क्वेश्चन पूछी जा सकती है कि एक जो कि नाव है, वो नाव जो कि पुल से कुछ दूरी पे है, जो कि उस पे 51 डिग्री देख रही है, और उससे कुछ आगे एक नाव है, जो नाव 52 एंगल देख रही है उन्नयन कोण। तो दोनों नावों के बीच की दूरी ये डी, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए मैं इसको डिस्कस कर दिया। देखिए यहाँ पे तो आपका जो ये ट्रिक बनेगा भाई, ये ट्रिक बनेगा कि ये डिस्टेंस डी है, तो डी दैट इज इक्वल टू एच इन ब्रैकेट में कॉट 51 माइनस में कॉट 52। यही ध्यान देना है सिर्फ, कि जो 51 रहेगा आगे रहेगा, जो 52 रहेगा पीछे रहेगा। यानी कि डी दैट इज इक्वल टू एच इन ब्रैकेट में कॉट 51 माइनस में कॉट 52 लगाइए, और इसके डी निकालना है तो डी निकाल सकते हैं, एच निकालना है तो एच निकाल सकते हैं, कंडीशन यही रहेगा। तो देखिए मैं आपको जो कि दिखाता हूँ, ये क्वेश्चन की तरफ से, ये क्वेश्चन की तरफ मैं ले चलता हूँ। देखिए ये क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है यहाँ पे, जूम कर दे रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन ये लिखा हुआ है कि कोई एच ऊंचाई की ये खंबा है, इसे से जो कि 30 डिग्री उन्नयन कोण बन रहा है, कोई यहाँ पे व्यक्ति खड़ा है 30 डिग्री, इससे जो ही 10 मीटर आगे चलता है, तो उन्नयन कोण कितना हो जाता है भाई, ये उन्नयन कोण 45 होता है। तो इनके बीच की दूरी तो 10 मिल गई, जो कि डी की काम करेगा, और ये ऊंचाई एच मिल गई। हमें ऊंचाई क्या निकालनी है, एच ही निकालनी है। तो हम कंडीशन वही लगाएंगे, डी इन ब्रैकेट में। तो मैं फार्मूला फिर से नहीं लिखूंगा, मैं डायरेक्टली देखिए मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। ये डी दैट इज इक्वल टू, सॉरी डी दैट इज इक्वल टू एच इन ब्रैकेट। तो एच को एच लिख लीजिए, इन ब्रैकेट में क्या है, कॉट 51, यानी कि क्या होता है, कॉट में कॉट 30 डिग्री आप लिख लीजिए यहाँ पे, कॉट 30 डिग्री। देखिए स्पेस थोड़ा सा कम है, इसलिए मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, कॉट 30 डिग्री हो गया। तो इसके बाद आप क्या लिखेंगे, तो देखिए मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, जो कि यहाँ पे 10 लिख दिए, जो कि डी की वैल्यू 10, और प्लस दैट इज इक्वल टू एच इन ब्रैकेट में कॉट 51 माइनस कॉट 52, यानी कि कॉट 30 माइनस में कॉट 45। यदि इतना लिख दिए हम, तो इसको सॉल्व कर लेंगे। एच की वैल्यू तो हमें निकालनी है, तो यहाँ पे तो 10 का 10 ही रहेगा, यहाँ पे 10 का 10 लिख दिए यहाँ पे, और दैट इज इक्वल टू में यहाँ पे एच का एच ही लिखिए, एच का क्या लिखेंगे, एच, और इन ब्रैकेट में कॉट 30, कॉट 30 की वैल्यू आप जानते होंगे, जो कि रूट में 3 होती है, और माइनस में कॉट 45 की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। इसके बाद हम इसको सॉल्व कर लेंगे, दोनों तरफ में क्या कर लेंगे भाई, यहाँ से सोल्यूशन करना है। तो देखिए यहाँ पे नीचे नहीं लाना है, ऊपर नीचे नहीं करना है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग चलाना है, शॉर्ट ट्रिक से यहाँ पे भी अपना लगा सकते हैं जो भी दिमाग है।
यहाँ पे रूट में 3 माइनस में 1 है, तो रूट में 3 प्लस में 1 से दोनों तरफ में इंटू कर दीजिए। यहाँ भी क्या कर दिए, रूट में 3 प्लस में 1 से इंटू कर दिए, रूट में 3 प्लस में 1 से हम इंटू कर लिए। जब दोनों तरफ हम इंटू कर लिए तो यहाँ पे देखिए ए माइनस में बी और ए प्लस में बी, ये ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर का केस बन जाएगा। यानी कि देखिए ये वाला तो 1 है, दिख रहा होगा ये 1, ठीक। ये तो ये जो एच हो जाएगा, यानी कि एच और इन ब्रैकेट में ये ए प्लस में बी और ए माइनस में बी जो दोनों है, तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर केस लाएंगे तो 3 माइनस में 1 हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा क्या है आपका 2, दैट इज इक्वल टू, ये 10 है, 10 और रूट में क्या है भाई, तो रूट में 3 प्लस में 1 है, ये है। तो अब हम 2 के माध्यम से इसको काट देंगे 10 को, तो क्या आ जाएगा, जो कि एच दैट इज इक्वल टू 5 रूट में 3 प्लस में 1, ये वाला वैल्यू आ जाएगा। आप चाहें तो इसको खोल भी सकते हैं, 5 प्लस में रूट 3 प्लस में 5 लिख सकते हैं, या ये इतना भी लिख सकते हैं, यानी कि 5 रूट में 3 प्लस में 5, ये इतना लिख सकते हैं। तो ये वैल्यू किसकी आ गई, ये वैल्यू जो कि आपकी मीनार की ऊंचाई यानी कि लैंप की ऊंचाई की वैल्यू आ गई आप। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन जो कि आपका आंसर यहाँ पे बन रहा है 5 रूट 3 प्लस में 5, जो कि ये वाला राइट आंसर बन गया आपका। इसके बाद मैं बताऊंगा जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखना चाहेंगे, तो ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है यहाँ पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, कह रहा है क्वेश्चन कि यदि सरल रेखा यदि समतल पर खड़े किसी मीनार की सूर्य के 30 डिग्री का उन्नयन कोण पर बनी छाया सूर्य के 60 डिग्री उन्नयन कोण पर बनी छाया की अपेक्षा 50 मीटर अधिक लंबी है, तो मीनार की ऊंचाई क्या है। मीनार की ऊंचाई, ये भी ऊंचाई ही ज्ञात करने वाला है, तो ये भी उसी ट्रिक के माध्यम से आप लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं फिगर दिखा रहा हूँ, जो कि यहाँ पे देखिए ये एच दूरी दिख रही है आपको, ये एच दूरी दिख रही है, ये एच ऊंचाई दिख रही है, और ये जो कि एक्स दूरी पे मान के चलिए ये 60 है, यदि हम 30 डिग्री पर कर दें तो 50 मीटर लंबी छाया बन रही है। तो हमें क्या निकालनी है भाई, तो हमें देखिए यहाँ पे निकालनी तो यही है, एच ऊंचाई ही निकालनी है, हमें एच ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो जब एच ऊंचाई ज्ञात करनी है हम, तो क्या कर सकते हैं, वही हम ट्रिक लगा देंगे यहाँ पे, जो कि लिख देंगे डायरेक्ट इक्वल टू, यानी कि डी इक्वल टू यानी कि 50, यहाँ पे लिखिए 50 बराबर में 50 बराबर यहाँ पे लिखिए डी इन ब्रैकेट में, यानी कि एच इन ब्रैकेट में। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, ये कॉट 5 1, यानी कि कॉट 5 1 मीन्स क्या होता है, कॉट 30 का वैल्यू मैं डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, क्या होता है रूट में 3 हो जाता है। देखिए मैं आपको जो कि सोल्यूशन करके दिखा रहा हूँ, ऐसे नहीं दिखेगा। तो फिर आप यहाँ पे आ जाइए, जो कि डी की वैल्यू हम 50 रख दिए 50, और एच इन ब्रैकेट में कॉट 30 की वैल्यू माइनस में कॉट 60 की वैल्यू 1/√3, रूट 3 माइनस में 1/√3। यदि आप चाहें तो इसका सोल्यूशन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे एलसीएम हम ले लेंगे रूट 3, और रूट 3 को डायरेक्ट हम यहाँ पे कर लें, तो क्या हो जाएगा 50√3, यानी कि 50√3 दैट इज इक्वल टू एच इन ब्रैकेट में, ये क्या है रूट 3 में से ये रूट 3 इंटू हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा 3 में से 1 जाएगा 2, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा 2। अब 2 से हम काट देंगे ये, तो 2 से ये 50 काट देंगे, तो क्या हो जाएगा आपका एच दैट इज इक्वल टू 25√3 आ जाएगा, यानी कि 25√3 आपका, जो कि ये राइट आंसर बन गया। तो देखिए मैं ऑप्शन दिखाता हूँ, तो आपको जो कि ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे, जो कि बी नंबर ऑप्शन आपका राइट आंसर है। यहाँ पे देखिए बी है, बी वाला ऑप्शन राइट आंसर है, जो कि 25√3। और इसी के माध्यम से आप जो कि और भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। देखिए और मैं क्वेश्चन आपको दिखा दे रहा हूँ, देखिए ये 2013 के सेकंड में आया हुआ क्वेश्चन है, ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। नदी के तट पर खड़ा कोई व्यक्ति यह प्रक्षेपण करता है कि तट के दूसरे किनारे पर एक वृक्ष द्वारा अंतरित कोण 60 डिग्री है। जब वह व्यक्ति 60 मीटर पीछे चलता है तो पाता है कि वह 30 डिग्री का है, वह 30 डिग्री उन्नयन कोण मान लिया, तो नदी की चौड़ाई क्या है, ये भी उसी बेस्ट पे है। आप इसको ट्राई कीजिए, नहीं आएगा तो कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा, मैं बता दूंगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन एक और मैं प्रैक्टिस के लिए दे दिया हूँ। देखिए प्रैक्टिस के लिए 2 ट्रिक मैं दे दिया, 2 क्वेश्चन, क्योंकि दूसरा क्वेश्चन भी यही रहा, एक मीनार के शीर्ष के उसके आधार से 21 मीटर और 1 मीटर की दूरी पर 2 स्थित स्थान उन्नयन कोण 45 और 60, यानी कि ये है, तो एक्स की वैल्यू ज्ञात करो। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने मैं क्वेश्चन ये चारों दिखाए आपको जो कि आए हुए क्वेश्चन है, तो आप इन दोनों क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए। और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और मैं बता दूं कि यदि और भी आप चाहते हैं इससे रिलेटेड वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। मैं ये अभी फर्स्ट पार्ट रहा जो कि इसका हाइट एंड डिस्टेंस का, और इसके बाद मैं कई सारे पार्ट जो कि मैं लेकर आऊँगा, आप जरूर देखिएगा इसको।